गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल अमर किंग एडिटिंग। मैं आपका स्वागत करता हूं। तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं और मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो करें। और जो आपको फ़ोटो पे कमेंट करे और मेरे को जो आपको फ़ोटो पे कमेंट करके उस पर लिखे कि मेरे को इस चीज़ का ट्यूटोरियल चाहिए तो मैं ट्यूटोरियल डालूंगा। और जिसने अपने को इंस्टाग्राम पर फॉलो नहीं करा, फॉलो करें। मैंने लिंक इंस्टाग्राम का लिंक नीचे दे रखा है। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो की तरफ। तो पहले आप पिक्सार्ट में ओपन हो जाइए। पिक्सार्ट में ओपन होकर बैकग्राउंड को ले आइए। ये मैंने बैकग्राउंड को ले चुका है। अब एडिट में जाते हैं। एडिट में जाके मेरी पीएनजी ले लेते हैं। जैसे मेरी ले ली पीएनजी, ऐड कर लेते हैं। सही, अच्छा, इसको ऐड कर लेते हैं अच्छी तरह से। इसको अच्छी तरह से ऐड कर लेते हैं। अच्छी तरह से ऐड कर लेते हैं इसको। मैंने कर ली ऐड अच्छी तरह से। इसको राइट पे क्लिक कर देते हैं। राइट पे क्लिक करके फिर से एडिट फ़ोटो में जाके पैरेट का पीएनजी ले लेते हैं और इसको मैच करा देते हैं सही से अपने कंधे पे। जैसे मेरे ये सही रह रहा है, इसको सही कर देता हूँ। ये सही है। इसको थोड़े से इसको किस चीज़ को कम करना है, इतना रखते हैं। और इरेजर पे जाके इसको सही कर देते हैं। इसकी ब्राइटनेस थोड़ी बढ़ा देते हैं, नो कर देते हैं। जल्दबाजी न करा, आराम आराम से करे। इसको में मिस्टेक हो सकती है। इसको आराम आराम से करिए। करके इसको से कर दीजिए। इसको सही से काट दीजिए आप। अब इसको राइट पे जाके फिर इसको ज़्यादा करके फिर से इरेजर पे जाके देख लीजिए कहाँ कहाँ से छूट रहा है। जैसे यहाँ ऐसे थोड़ा रह गया और थोड़ा यहाँ ऐसे भी रह गया। थोड़ा सा काट दीजिए जैसे। यहाँ से थोड़ा डाल दीजिए, वैसे ही लगाना थोड़ा सा। और यहाँ से भी थोड़ा इसको थोड़ा सा काट दीजिए। यहाँ से धीरे धीरे कर दिए, थोड़ा सा धीरे धीरे करके इसको थोड़ा थोड़ा लगा दीजिए बस। और इस पर राइट पे क्लिक करके इसके राइट पे क्लिक कर देना है। फिर क्लिक करके फिर इसके टूल्स में जाना है। टूल्स में जाके ऑब्जेक्ट में जाके इसकी ब्राइटनेस करने हैं, 10 करनी है हमको। 10 करके इरेजर पे जाके इसके कपड़ों में साइन देनी है। नहीं सॉरी, इसको करके सॉरी और भी देखिए जाके स्केच कर देता हूँ। इरेजर पे जाके ये वाला टूल लगा के और इसकी थोड़ी साइन दे देते कपड़ों पे। इस पेंट पे देनी है। अब हाथ पे देते, एक हाथ पे बाद में दे देंगे। राइट करके क्लिक करना है राइट पे। फिर वापस टूल्स में जाना, वापस सब्जेक्ट में जाके 10 करनी है करके एक यहाँ कट दीजिए। सॉरी इसको वापस करना है। एक कट यहाँ दीजिए, एक कट यहाँ दीजिए और एक कट यहाँ दीजिए। और ऐसे दीजिए थोड़ा सा ऐसे करके। और एक हाथ में दे दीजिए थोड़ा सा, इतना ज़्यादा नहीं। इसको थोड़ा सा इसको राइट पे क्लिक करना है। इसको मैच कर लेना अपने चेहरे से सही से। आपके जैसे मैच हो रहा है, जैसे मेरे हो रहा है। 10 से लग रहा है मेरे, तो 10 पे राइट कर देता हूँ। राइट करके और इसको फिर तो दोस्तों मैं आपको एक और बात बताना चाहता हूँ कि मैंने जैसे अपने कपड़ों में साइन डाली है, उसका भी ट्यूटोरियल लेके आऊँगा जल्दी ही। विजय मेरा भी अपने जैसे कपड़ों में साइन डालते हैं इसी तरह डालते हैं, और मैं भी डाली हुई साइन अपने कपड़ों में। तो फिर अब इसको एडिट कर देते हैं। ड्रॉ टूल पे जाके
इसको 3 डॉट पे जाके सेव इमेज कर देते हैं। सेव चलते हैं लाइटरूम बाबा में। दोस्तों हम लाइटरूम बाबा में ओपन हो चुके हैं, तो स्टार्ट करते हैं लाइटरूम बाबा में। अब इस पे जाके हमको बढ़ानी शेडो बढ़ानी है, 20 कर देते हैं शेडो को, और ब्लैक को कर देते हैं 35 करके। अब चलते हैं ये वाले नीचे वाले टूल पे, मिक्स पे जाते हैं, ऑरेंज वाले कलर पे जाके 11 करनी है, ये 11 कर देते लगभग, और ये कर देते 35, और ये हमारे चेहरे को ग्लो कर देते हैं ये। और फिर इसको टेम्परेचर को बढ़ाते 2 कर देते हैं, इसको कम से कम ये वाइब्रेशन को कर देते हैं हम, वाइब्रेशन को हम 12 कर देते हैं या 13 कर देते हैं, 12 या 13 कर देते हैं। तो फिर चलते हैं नीचे वाले टूल में। अब क्लियरिटी बढ़ानी है, क्लियरिटी को हम कर देते हैं 11, और विग्निटी को कर देते हैं, विग्निटी को कम नहीं करना है, बढ़ानी है, 21 कर देते हैं इसको, 21 22 2। फिर ये वाले टूल पे जाके सैचुरेशन बेकार हो जाएगी, फट जाएगी फ़ोटो, तो हम रखते हैं इसको 10 रखते हैं, और ये इसको कर देते हैं नोटिफिकेशन को 19। तो ये हमारी फ़ोटो तैयार हो चुकी है अच्छी तरह से। ये देखो दोस्तों पिक्सार्ट में कैसी थी और लाइटरूम में कैसी है। ये पिक्सार्ट और लाइटरूम बिफोर एंड आफ्टर, बिफोर और आफ्टर। आप भी अच्छी फ़ोटो बना सकते हैं। बस मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर दबाएं दोस्तों, और मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो करें। जो आप जिस फ़ोटो का आपको ट्यूटोरियल चाहिए उस फ़ोटो को मुझे कमेंट करें, आपके लिए जल्द से जल्द वो फ़ोटो का ट्यूटोरियल लेके आऊँगा। तो शेयर पे जाना, एक्सपोर्ट पे जाके राइट पे क्लिक करके फ़ोटो एडिट हो चुकी है आपकी पूरी, और ये सेव हो जाएगी फ़ोटो। तो चलते हैं दोस्तों, गुड बाय।